घुस गया ना तो कॉलेज में हंगामा हो जाएगा, बोले तो स्टूडेंटों का मेला लग जाएगा। तो ब्रो आज की वीडियो में बात करने वाले 3 ऐसी सुपर बाइक्स के बारे में जो कॉलेज घुसते ही अपना जलवा दिखाने लगता है। लेकिन यार आप वादा करो कि आपकी जैसे फेवरेट बाइक आएगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे। यार नंबर 3 पे है कावासाकी निंजा Z900। तो देखो ब्रो इस बाइक का एग्जॉस्ट का पावर ऐसा है ना कि कॉलेज घुसते ही सभी स्टूडेंटों को नीचे बुला लेगा। तो देखो यार इसका पावर पुलिस वाले के साथ क्या किया। अब नंबर 2 पे है कावासाकी निंजा ZX10। देखो यार ये हरा यमराज कॉलेज घुसते ही ऐसा भोकाल मचाता है कि सभी का नजर अपने की ओर खींच लेता है, चाहे सुंदर परी क्यों ना हो। और अब नंबर 1 पे है इन सभी का सरदार कावासाकी निंजा H2। यार इस बाइक के पास ऐसा पावर है ना कि कॉलेज घुसते ही कॉलेज का छुट्टी, बोले तो सभी लोग पढ़ाई और काम छोड़कर इसके पास आ जाएंगे। लेकिन अच्छी बात यह है कि ये कोई कॉलेज